मैं आज आपको दिखा रही हूँ यहाँ पे कि आप बोलते हैं बच्चे बहुत सीधे होते हैं, बच्चे सीधे होते हैं। इन्होंने क्या किया है, ये भी नया टेबल मैट है, इसको इन्होंने आज कैंची से कट कर दिया है बिल्कुल। तो इस पर ये जो चौड़ी वाली टेप है ये लगाई है दोनों साइड से, इसको थोड़े दिन और चलाने के लिए। और एक टिप है कि जब भी इसे हम यूज करते हैं तो हमेशा इसको ऐसे पैक कर देते हैं, तो जब भी छोर होता है वो एंड में मिलता नहीं है। तो आज मैंने इसके लिए इस तरह की रबर बैंड ले लिया और जब भी मैं इसको बंद करूंगी उसके एंड पे इसको रख दूंगी और इसका पूरा पार्ट इसके ऊपर से इस तरह से कवर कर देंगे। तो जब भी इसको निकालना होगा तो ये पूरा का पूरा टेप निकलेगा एक साथ, ऐसा नहीं है कि इतना पार्ट निकलेगा इतना नहीं निकलेगा। और ये भी पता चल जाएगा कि कहाँ पे बंद हुआ है। तो आप भी ट्राई कर सकते हैं ये। तो चलते हैं अंदर और देखते हैं कि किचन का क्या हाल है। आज तबीयत ठीक नहीं थी, थोड़ी सी ऐसे ही लग रहा था, थोड़ी सर्दी खांसी भी हो रही थी। तो बस मैंने लंच तैयार किया है और अभी तक क्लीनिंग नहीं हो पाई है अच्छे से। इधर उधर सारा सामान पड़ा हुआ है किचन में। पहले मैं किचन को थोड़ा सा क्लीन कर लेती हूँ। तो अब किचन क्लीन हो गई है, एकदम साफ सुथरी लग रही है, बहुत अच्छा दिख रहा है ये सब। और जब किचन अच्छी साफ होती है तो खुद भी काम करने का मन करता है। ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैंने आज क्या क्या बनाया है। कि मैंने दाल चावल बनाए हैं और ये रात की कुछ इडली बची हुई थी तो उनको फ्राई कर लिया है। ये इस टाइम मेरी बेटी इडली सांभर खा रही है जो कल मैंने बनाया था। और आज पता नहीं क्यों खाना लंच हमारा फिनिश ही नहीं हो पा रहा है। कभी कोई नहीं खाने आता, कभी कोई नहीं आता। आज सब लोग थोड़ा थोड़ा बिजी है अपने अपने काम में, तो एक तरफ रखा हुआ है। लेकिन मुझे आज बहुत ज़्यादा ही कोल्ड हो रहा है, इसलिए मैं अपने लिए बना रही हूँ आज बहुत सारी अदरक और काली मिर्ची वाली चाय। अदरक और काली मिर्ची की चाय जब आपको सर्दी हो रही होती है तो बहुत अच्छी लगती है पीने में और फ़ायदा भी करती है। यदि आप फायदे के हिसाब से पीना चाहते हैं तो इसमें थोड़ी सी लौंग, दालचीनी सब कुछ डाल दो चाय में थोड़ा थोड़ा, तो वो और भी ज़्यादा फ़ायदा करती है। देखिए अभी मैं गर्मा गर्म केवल काली मिर्ची की और अदरक वाली चाय पीने वाली हूँ। और जिस दिन तबीयत थोड़ी ठीक नहीं होती उस दिन पूरे दिन काम पड़ा हुआ दिखता है चारों तरफ, क्योंकि काम करने की स्पीड बहुत स्लो हो जाती है। तो आज कुछ कुछ ऐसा ही मेरे साथ है। चारों तरफ मुझे लग रहा है कि बच्चों का भी काफ़ी कुछ काम रह गया है या फिर और भी काम रह गया है। तो मैंने ये तवा रख दिया है, लोहे का तवा है ये गर्म करने के लिए। और ये है मेरे पास पीपर, ये इस तरह से लंबी दिखती है, ये नींबू के चाव में भी पड़ती है। तो सभी पूछा भी था कि खांसी के लिए क्या होता है, घरेलू उपचार कोई बता दो। तो मैं इसको डाल दी हूँ भूनने के लिए तवे पर। और मेरे को वैसे भी आज बहुत ज्यादा सर्दी और खांसी हो रही है। तो जब ये भून जाएगी उसके बाद मैं इसका पाउडर बना लूंगी। और उसको लेना होता है, या तो आप जैसे दिन में खा रहे हो तो आप लंच के बाद ले सकते हो उसको, क्योंकि उसके बाद आप पानी मत पीजिए 2 घंटे तक। और यदि आप लंच के बाद नहीं ले पा रहे हैं तो फिर उसको लीजिए रात को बिल्कुल सोते टाइम, जिससे आप उसके बाद बिल्कुल भी पानी नहीं आ जाए। अब ये थोड़ी देर में बड़ा हो जाएगा और फिर उसको मैं रात को जब सोऊंगी उससे पहले खाकर सोऊंगी शहद के साथ।
चौथाई चम्मच पीपर का पाउडर और 1 चम्मच शहद। तो ये बहुत ही फायदा करता है। और सबने पूछा था कि बच्चों को क्या दें। यदि छोटे बच्चे हैं, बिल्कुल अभी 1 साल 2 साल के हैं, तो उनको पीपर देना ठीक नहीं रहता, क्योंकि पीपर थोड़ी गर्म होती है। तो आप उनको दीजिए सौंठ। सौंठ होती है जिंजर पाउडर, ड्राई जिंजर पाउडर। जब अदरक को सुखा के पीस कर उसका पाउडर बना लेते हैं, उसको दीजिए आप शहद के साथ। और उसे आप, बच्चों को सर्दी नहीं भी हो रही है तभी आप सर्दी की सर्दी सुबह थोड़ा सा दे सकते हैं, लेकिन उसका भी सेम रूल होता है कि उसके बाद पानी नहीं पीना होता है। तो ये देखिए, ये बड़ी होने लगी है, फूल गई है ये। अब बस ये होने ही वाली है। उसके बाद में इसको ग्राइंडर में पीस दो। और वैसे भी जब सर्दी होती है तो ये पूरा फेस दर्द करने लगता है, यहाँ पे दर्द होने लगता है, ये सब दर्द करने लगता है। आई थिंक बुखार में इतनी परेशानी नहीं होती जितनी ज्यादा परेशानी उनको सर्दी होने पे और खांसी होने पे होती है। ये इस तरह से दिख रही है इस टाइम, काफी बड़ी बड़ी हो गई है और काली सी हो गई है। ये हल्की सी ठंडी हो जाए, उसके बाद में इसको पीसना कर दूंगी। ठंडा होने पे मैं अब इसको पीस लूंगी और इसका एकदम बिल्कुल बारीक पाउडर बन जाएगा। बहुत आसान है इसका पाउडर बनाना, वो भी मैं आपको दिखा रही हूँ कि कैसा बनेगा ये। और बस इसको शहद के साथ लेना है। मैं इसको सोते टाइम लूंगी, अभी तो नहीं ले रही, मैं रख देती हूँ। और अब थोड़ी शाम भी हो गई है तो डिनर की भी कुछ तैयारी करनी है। तो आज मैं ज्यादा कुछ तो नहीं बना रही हूँ डिनर में, क्योंकि आज मेरे को थोड़ा मन भी नहीं कर रहा है और थोड़ा सा अच्छा सा भी फील नहीं हो रहा है। और फिर मेरे हस्बैंड को और पापा को कहीं आज बाहर डिनर पर भी जाना है, क्योंकि शादी का सीजन शुरू हो गया है, तो उनका कहीं कहीं है आज डिनर। तो मैं आज सादा एक दलिया बना रही हूँ, वेजिटेबल दलिया, जो खाने में काफी अच्छा लगता है और बढ़िया सा होता है। और जब तबीयत ठीक ना हो तभी आप उसे खाइए तो भी अच्छा लगता है। मसाला दलिया है, तो चलिए बना लेते हैं। तो अब रात भी हो गई है, ये मैंने निकाल के रखा हुआ है। थोड़ी सी मटर है, गाजर है, गोभी है, टमाटर है। इसका आज मैं एक दलिया बनाने वाली हूँ, मसालेदार दलिया। ये बहुत ही टेस्टी होता है। मैं तो इसको ब्रेकफास्ट में भी इवन कभी कभी बना लेती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है ये। इसके लिए मैं पहले गाजर को अच्छे से बारीक बारीक कट करूँगी, थोड़ा सा गोभी डालूंगी, इसमें मटर डालूंगी। यदि आपको मीठा टेस्ट कम पसंद है तो गाजर कम डालें, और यदि ठीक लगता है तो गाजर थोड़ा सही डालें। गाजर, गोभी, टमाटर और मटर डालिए। आप चाहें तो इसमें पालक वगैरह भी चॉप करके डाल सकते हैं, वो भी अच्छा लगता है इसमें। कुकर में मैं डालूंगी इसमें थोड़ा सा घी
और इसको आज मैं बनाऊंगी थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा अजवाइन के साथ। ये मैंने इसमें डाला है जीरा और ये है अजवाइन और थोड़ी सी लाल मिर्ची और हल्दी पाउडर। अब ये सारी सब्जियां इसमें मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करूंगी अभी मैं। और ये मेरे पास भुना हुआ दलिया, जो मैंने आपको पहले भी दिखाया है एक बार कि मैं हमेशा दलिया को भून के ही रखती हूँ, जब भी बनाना हो तो वो फटाफट से बन जाता है। तो मैंने दलिया डाल दिया है और अब इसमें ऐड करूँगी पानी। यदि आपको पानी का आइडिया नहीं होता है तो दलिया में हमेशा जितना दलिया लेते हैं उससे 2.5 गुना पानी डालते हैं, क्योंकि दलिया थोड़ा पानी ज़्यादा लेता है। तो इसमें मैंने पानी डालकर रख दिया है। अब इसमें मैं 2 सीटी लूँगी और उसके बाद इसको खा लूँगी। सॉरी सॉरी। तो थोड़ी देर बाद ये तैयार है। और ये बहुत कलरफुल है। मैं इसको खाऊंगी आज ग्रीन चटनी और पापड़ के साथ। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बिल्कुल भी मरीजों वाला खाना नहीं होता है, ये बहुत टेस्टी और बहुत अच्छा लगता है। और यदि आप ट्राई करें तो प्लीज़ मुझे बताइएगा कि ये आपको कैसा लगा खाने में, और अच्छा लगे तो प्लीज़ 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 कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो अब मैं मज़े ले रही हूँ अपने दलिए के, और चलिए ठीक है, ओके बाय, थैंक यू। और प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।